खर्राटों का ट्रीटमेंट, स्नोरिंग। जो लोग बहुत खर्राटे लगाते हैं उन लोगों का कलर से ट्रीटमेंट बहुत इजी वे में हो जाता है। तो ब्राउन कलर लेना है और एक ग्रीन कलर लेना है। ये दो कलर से आपका ट्रीटमेंट जो है बहुत इजी हो जाएगा। तो ब्राउन कलर लेना है और उसके बाद आपने फर्स्ट फिंगर के बिल्कुल बीचों बीच यहाँ पे आपने, चाहे आप एक डॉट लगा लीजिए, चाहे यहाँ तक एक लंबी लाइन लगा लीजिए। उसके बाद ग्रीन कलर लेना है। ग्रीन कलर को आपने ये 2 पॉइंट के ऊपर लगाना है। तो ये मिडिल फिंगर है, राइट और लेफ़्ट कहीं भी लगा सकते हैं, दोनों हाथों पे भी लगा सकते हैं। ब्राउन कलर है, फर्स्ट फिंगर इंडेक्स फिंगर पे ब्राउन कलर, मिडिल में एकदम लाइन आनी है और यहाँ पे ग्रीन कलर। तो लगातार आप देखिए 2-3 दिन के अंदर ही, एक दिन के अंदर भी रिज़ल्ट बहुत अच्छे आने शुरू हो जाते हैं। और आप दोनों हाथों पे भी एक दिन लगा करके देख सकते हैं या एक हाथ पे ही लगा के देख सकते हैं। टाइमिंग रात को सोने से पहले लगाना है और जब तक आपके खर्राटे चलते हैं, बंद नहीं होते, तब तक कंटिन्यू रोज़ रात को ये कलर लगाइए।